नमस्ते दोस्तों। तो आज हम सीखने वाले हैं 20 पालतू जानवरों के नाम। तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर और वीडियो को अंत तक जरूर बने रहिए। ये है प्यारे बच्चों पैरट, जिसको हम हिंदी में तोता पढ़ते हैं। यह एक सुंदर पक्षी है जो इंसानों की आवाज की नकल करने के लिए जाना जाता है और इसे आम खाना बहुत पसंद होता है। बच्चों देखो, ये डॉग है। इसे हिंदी में कुत्ता कहते हैं। इसे इंसान का सबसे वफादार दोस्त माना जाता है। बच्चों ये है कॉक, जिसको हम हिंदी में मुर्गा कहते हैं। यह अपनी अपनी सुबह की बांग के लिए प्रसिद्ध है। बच्चों ये है पिजन, जिसको हम हिंदी में कबूतर पढ़ते हैं। कबूतर पुराने समय में इसका उपयोग संदेश वाहक भेजने के लिए किया जाता था। ये पिजन है। प्यारे बच्चों ये है स्पैरो, जिसको हम हिंदी में गौरैया कहते हैं। यह एक छोटी और फुर्तीली चिड़िया जो अक्सर घरों के आसपास पाई जाती है। देखो बच्चों, ये गॉट है। इसे हिंदी में बकरी पढ़ते हैं। यह एक पालतू जानवर है जो दूध और ऊन के लिए पाला जाता है। कितनी अच्छी है। क्या तुम घास खा रहे हो? तुम बहुत प्यारे हो। प्यारे बच्चों ये हॉर्स है। ये काऊ है, जिसे हम हिंदी में गाय पढ़ते हैं। इसे कई संस्कृतियों में पवित्र माना जाता है और यह हमें दूध देती है। बच्चों ये हॉर्स है, जिसे हम हिंदी में घोड़ा पढ़ते हैं। यह अपनी रफ्तार और ताकत के लिए जाना जाता है और ये चना व घास खाता है। प्यारे बच्चों ये कैट है, जिसे हम हिंदी में बिल्ली पढ़ते हैं। यह एक छोटा पालतू जानवर है जिसे शिकार करना और सोना बहुत पसंद होता है। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों रैबिट, जिसको हम हिंदी में पढ़ते हैं खरगोश। यह एक बहुत ही कोमल जानवर है जिसे गाजर खाना बहुत पसंद है और इसे गाजर खाना बहुत पसंद है। प्यारे बच्चों ये फिश है। यह पानी में तैरने वाला जीव है जो गलफड़ों से सांस लेता है, जिसे हम हिंदी में मछली कहते हैं। प्यारे बच्चों ये डक है। इसको हम हिंदी में बत्तख कहते हैं। ये बहुत ही शांत स्वभाव का पक्षी होता है और नदियों व तालाबों के किनारे पाया जाता है। पानी में तैरता है। प्यारे बच्चों देखो, ये है टर्टल, जिसको हम हिंदी में कछुआ कहते हैं। इसकी पीठ पर एक कठोर कवच होता है। यह बहुत धीमी गति से चलता है। प्यारे बच्चों ये है आउल। इसको हम हिंदी में उल्लू कहते हैं। यह रात में जागने वाला पक्षी है, जिसकी रात में देखने की क्षमता बहुत अधिक होती है। शिकार को ढूंढता है। प्यारे बच्चों नेक्स्ट पढ़ते हैं फाल्कोन, जिसको हम हिंदी में बाज कहते हैं। यह एक शिकारी पक्षी है जो अपने तेज उड़ान के लिए मशहूर है। ये फाल्कोन है। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों लव बर्ड, जिसको हम हिंदी में प्यार का पक्षी कहते हैं। ये छोटे तोते होते हैं जो जोड़े में रहना पसंद करते हैं। ये लव बर्ड है। प्यारे बच्चों ये है कैनरी, जिसको हम हिंदी में कैनरी पढ़ते हैं। यह पक्षी अपने मधुर गायन के लिए पूरी दुनिया में लोकप्रिय है। ये कैनरी है। प्यारे बच्चों ये स्टारफिश है। इसको हिंदी में नक्षत्र मछली कहते हैं। यह तारे के आकार की समुद्री जीव है जिसकी 5 भुजाएं होती हैं। आराम कर रही है। इसके ट्यूब पैर धारा के साथ धीरे धीरे। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों सी हॉर्स। इसको हम हिंदी में समुद्री घोड़ा कहते हैं। यह अनोखी मछली है जिसका चेहरा घोड़े जैसा दिखता है। देखो बच्चों
ये क्रैब है, इसको हिंदी में केकड़ा कहते हैं। इसके 10 पैर और एक नमस्ते सख्त बहरी दोस्तों। अवतरण होता है। आज मैं बच्चों वीडियो आपको पसंद है समुद्र लाइक तट के बारे सब्सक्राइब में एंड शेयर। कुछ खास बातें बाय बताने बाय। जा रहा हूँ।